दोस्तों कई बार हमारी गाड़ी जो है वो रनिंग कंडीशन में होती है एंड जैसे हम उसका ब्रेक पैडल जो है उसको प्रेस करते हैं तो उसके फ्रंट व्हील से हमें कुछ खटखट की नॉइस आने लगती है। तो ये प्रॉब्लम का हम फाइंड आउट कैसे करेंगे और इसको सॉल्व कैसे करना है, ये वीडियो में हम वही जानने वाले हैं। तो सबसे पहले तो आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पंकज कार वर्कशॉप में। और आप लोग हमारे चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं भाई, सब्सक्राइब कर रहे हैं, उसके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। तो बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आपको लेके चलता हूँ आगे व्हील के पास में। और यहाँ पे देखिए इसका डोर का पैनल वगैरह सारा रिमूव किया है। इसके वाइंडिंग का जो है उसका काम शुरू है, तो इसको फ़िलहाल साइड में करते हैं, चलते हैं आगे। और अभी हम यहाँ पे देखिए व्हील साइड में आ गए हैं। तो ये जो टायर है इसको हम पहले खोलेंगे। तो उसको खोलने के लिए सबसे पहले आप जैक लगा के इसके नीचे स्टैंड लगा लें और इसके जो चारों बोल्ट हैं उसको खोल के आपको टायर को साइड में कर लेना है। फिर मैं आपको दिखाता हूँ आगे का क्या करना है उसमें। तो यहाँ पे देखिए अभी मैंने जो चारों बोल्ट है उसको खोल के टायर को साइड में कर दिया है। और अब मैं बताता हूँ ये जो खटखट की नॉइस आती है उसके लिए हमें क्या करना है। तो यहाँ पे देखिए इसके कैलीपर में दो बोल्ट लगे हुए हैं, ये दोनों 12 नंबर के। ये दोनों बोल्ट को हमें खोलना है। तो ये हमारे पास 12 नंबर का पाना है। इस पाने से हम जो है इसके दोनों बोल्ट को उसको खोल लेंगे पहले। इसमें मैं हाथ से मार के ऊपर ऐसा प्रेस कर रहा हूँ, क्योंकि इस पर अगर आप ताकत लगा के खींचेंगे तो पानी के स्लिप होने से हाथ में चोट लगने का डर रहता है। इसके लिए पहले उसको हल्का सा लूज कर लें। और ये जो इसका यहाँ पे देखिए कैलीपर के अंदर जो पिस्टन रहता है इसको हम हल्का सा प्रेस कर लेंगे, जिससे क्या है हमारा जो कैलीपर है उसको निकालने एंड वापस बिठाने में आसानी रहे। क्योंकि ब्रेक पैड जो है हमारा वो उसमें चिपका रहता है। तो अगर हम पिस्टन अंदर की तरफ दबा देंगे तो ये हमारा निकलने में आसानी से निकल जाएगा, देखिए इस तरह से। और यहाँ पे देखिए ये हमारा कैलीपर पिन लगा हुआ है इसके अंदर, ये देखिए इस तरह की होती है। और ये इसके नीचे एक दूसरा पिन रहता है। तो जब भी कुछ हमारे ब्रेक से खटखट की नॉइस आती है ब्रेक मारते वक्त, तो ये ज़्यादातर कैलीपर पिन का ही प्रॉब्लम होता है। क्योंकि ये देखिए इसमें बिठाएंगे तो ये हल्का सा प्ले रहता है, ये देख पा रहे होंगे आप। तो ये प्ले की वजह से ही इसमें जो नॉइस है वो इसके वजह से ही आती है। तो हम क्या करेंगे, या तो पिन को रिप्लेस करेंगे, इसमें न्यू डालेंगे, या फिर हम इसको रिपेयर करेंगे। और अभी मैंने क्या किया है, इसका जो दोनों कैलीपर पिन है उसको अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। एंड अभी उसके ऊपर देखिए ये इस तरह का एक टेफ्लॉन टेप आता है। ये आपको बाहर मार्केट में या कहीं इलेक्ट्रिक के शॉप पे भी मिल जाएगा। तो ये टेप को हम क्या करेंगे, इसके कैलीपर पिन के ऊपर इसको हल्के लेयर में हम लपेट देंगे। एंड अगर इसकी जो कैलीपर पिन है उसमें ज़्यादा कट गया है या फिर ज़्यादा प्ले है तो हम इसको डबल लेयर में लपेट सकते हैं। बट अगर कम कटा हुआ है, प्ले कम है, तो आप इसको सिंगल लेयर पे ही लपेट सकते हैं। तो अभी मैं इसको जो है ये डबल लेयर में लपेट रहा हूँ, क्योंकि इसमें प्ले काफ़ी ज़्यादा था। तो इस तरह से आपको ये जो टेफ्लॉन टेप है इसको आपको इसके कैलीपर पिन पे लपेट लेना है। और ये मैंने कैलीपर पिन जो है इसके ऊपर टैपिंग अच्छे से कर दी है। एंड सेम जो दूसरा वाला कैलीपर पिन है ये वाला, इस पे भी हम वैसे ही टेपिंग कर देंगे। एंड इसके ऊपर ये दो स्लीव लगता है, ये स्लीव को भी आप अच्छे से क्लीन कर लें। मैंने यहाँ पे देखिए इसको अच्छे से क्लीन कर लिया है। तो अभी फटाफट हम जो दूसरा वाला कैलीपर पिन है उसके ऊपर भी टेपिंग करके फिर मैं आपको दिखाता हूँ। और यहाँ देखिए मैंने जो है कैलीपर पिन के ऊपर हल्का सा ग्रीस अप्लाई किया है। और आपको भी सेम ऐसे ही हल्का हल्का सा ग्रीस जो है उसके ऊपर लगा लेना है। और ये हमारा दूसरा वाला पिन है, इसके ऊपर भी हम हल्का सा ग्रीस अप्लाई करेंगे। और अभी हम जो इसकी स्लीव है ये इसको बिठा देंगे इसके ऊपर। तो आपको इसको इसके अंदर घुमा के हल्का सा टर्न लेके दबा देना है।
तो ये ईजिली जो है बैठ जाएगा अंदर की तरफ। ऐसे ही सेम जो दूसरा वाला है इसको भी दबा के अंदर की तरफ बिठा देंगे। इसको आपको हाथ से ही दबाना है, कोई स्क्रू ड्राइवर वगैरह से दबाएंगे तो ये कट जाएगा। और ये ईजिली जो है अंदर की तरफ बैठ गया है। इस पर हम हल्का सा ग्रीस जो है थोड़ा और लगा देंगे। तो अभी हमारा कैलिपर पिन जो है वो रेडी हो गया है। तो चलते हैं गाड़ी के पास में। और यहाँ पे देखिए इसका जो दोनों पिन है मैंने अच्छे से ग्रीस लगा दिया है। तो अभी हम इसके अंदर बिठा के चेक कर लेते हैं। ये देखिए पहले एकदम ईजिली निकला था एंड काफ़ी ज़्यादा प्ले था, वो आप देख पा रहे होंगे काफ़ी ज़्यादा टाइट गया है इसमें। और इसमें प्ले चेक करूँगा तो मैं आपको दिखाऊँ। यहाँ पे देखिए, ये देखिए प्ले जो है भाई वो थोड़ा भी नहीं है अभी इसमें। तो सेम जो दूसरा वाला है ये पिन भी हम अंदर बिठा देंगे। और अभी हमारा यहाँ तक का काम कंप्लीट हो गया है। और अब जो इसका कैलिपर है उसको भी हम अच्छे से बिठा लेते हैं। तो ये इजीली हमारा जो है कैलिपर बैठ गया है। एंड ये दोनों इसके 12 नंबर के बोल्ट हैं। ये बोल्ट को हम वापस टाइट कर लेंगे इसमें। और अभी हमारा कैलिपर जो है वो अच्छे से बैठ गया है। और अब हम जो है इसका टायर है उसको वापस लगा देंगे इसमें। एंड ये इसके 19 नंबर के 4 नट रहेंगे। ये चारों नट को आपको पहले हाथ से फंसा लेना है इसमें। और अभी हमारा काम जो है वो कंप्लीट हो गया है। इसके टायर के चारों नट जो है वो हमने अच्छे से टाइट कर दिए हैं। तो सेम ऐसे ही आप ये चीज़ें घर पे भी कर सकते हैं, बट उसके लिए आपके पास टूल्स जो है वो होने चाहिए। आपको इसके टायर खोलने वाले टूल्स होने चाहिए। एंड इसका जैक एंड स्टैंड जो है वो सारे अगर आपके पास हैं तो ये चीज़ें आप घर पे भी कर सकते हैं। और दोस्तों ये छोटी सी वीडियो थी। कभी आपके साथ भी सेम ऐसी प्रॉब्लम होती है तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपको बस उसका कैलिपर पिन जो है उसको चेक करा लेना है, आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। तो वीडियो कैसी लगी आप लोग कमेंट में ज़रूर बताना।